Good morning, students. Welcome to your EVS class. Today we are going to revise chapter 7, sharing and caring. So let us wrap up sharing and caring. In this chapter we have read about deaf and mute people, visually impaired people, elderly people and physically challenged people. Let's start with deaf and mute people. Deaf and mute people are unable to hear and speak. जो deaf and mute people होते हैं वो ना तो बोल सकते हैं और ना ही सुन सकते हैं. Use sign language, वो sign language का use करते हैं. We can speak slowly to enable them to lip read. और अगर हम बात करते टाइम स्लोली बात करें तो वो लिप रीडिंग भी कर सकते हैं. विजुअली इम्पेयर्ड जो पीपल होते हैं cannot see, वो नहीं देख सकते. We can help by writing examination, हम उनकी help कर सकते हैं by writing उनके जो examination है वो लिख के. Assisting in crossing roads, road cross करने में भी हम उनकी help कर सकते हैं. Elderly people need special care due to physical weakness. Physical weakness के कारण उन्हें special care की need होती है. May also need hearing aids और उन्हें hearing aids की भी ज़रूरत पड़ सकती है. Physically challenged people cannot use their limbs, वो अपने limbs का use नहीं कर सकते. Need help for different activities और उन्हें different activities करने के लिए help की ज़रूरत होती है. Now let us move to our exercise. A part, fill in the blanks. First one, a natural ability to do something is known as a talent. एक natural ability किसी भी काम को करने के लिए से बोला जाता है talent. A system of writing in the form of raised dot is called braille. एक system है writing का जिसमें dots होती हैं उसे बोला जाता है braille. This is used for visually impaired people. The deaf learn a special sign language. जो deaf हैं वो special sign language learn करते हैं. The visually impaired use a white cane. जो visually impaired people हैं वो white cane का use करते हैं. An ophthalmologist is a doctor who treats problems of the eyes. जो ophthalmologist होते हैं वो आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर होते हैं जो हमारी आई से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स को ठीक करते हैं. बी पार्ट, राइट वेदर दीज स्टेटमेंट्स आर ट्रू और फॉल्स. फर्स्ट वन, ओल्ड पीपल डू थिंग्स वेरी क्विकली. जो ओल्ड पीपल हैं वो सभी काम बहुत ही क्विकली करते हैं. नो, वो सभी काम बहुत ही स्लोली करते हैं बिकॉज ऑफ फिजिकल वीकनेस. सो दिस इज फॉल्स. An ENT specialist is a doctor who treats problem of the ear. जो ENT specialist होते हैं वो ear से related problem को ठीक करते हैं. This statement is true. The deaf reads the lips of the people when they speak. जो deaf होते हैं वो दूसरे people की lip को read करते हैं. True. The visually impaired people stay in an old age home. जो विजुअली इम्पेयर्ड पीपल हैं वो ओल्ड एज होम में रहते हैं. दिस स्टेटमेंट इज स्ट्रॉन्ग बिकॉज जो एल्डरली पीपल हैं वो ओल्ड एज होम में रहते हैं. कैटरैक्ट इज रिमूव्ड बाय एन ऑपरेशन. कैटरैक्ट एक ऑपरेशन से रिमूव किया जाता है जो आईज में कैटरैक्ट होती है. ट्रू, द स्टेटमेंट इज करेक्ट. सो आप क्या करोगे, ट्रू लिखोगे. नाउ मैच द फॉलोइंग. Differently able people also have special talents like everyone else. जो differently able people हैं उनमें भी special talents होती हैं दूसरों की तरह. Blind people use a white cane when they walk. Blind people जब भी walk करते हैं वो एक white cane use करते हैं. Deaf people lip read along with a special language of sign to understand speech. जो deaf people हैं वो lip reading भी करते हैं. sign, वो special sign language use करते हैं पर वो lip read भी करते हैं. Elderly people might stay in an old age home. जो elderly people हैं वो old age home में भी रहते हैं.
आंसर इन वन और टू वर्ड्स. व्हाट आर पीपल विद स्पेशल नीड्स कॉल्ड? जिन लोगों को स्पेशल नीड की ज़रूरत होती है उन लोगों को क्या बोला जाता है? स्पेशल पीपल. व्हाट इज़ द स्क्रिप्ट यूज्ड बाय विजुअली इम्पेयर्ड पीपल कॉल्ड? जो स्क्रिप्ट विजुअली इम्पेयर्ड पीपल यूज करते हैं उसे क्या बोला जाता है? ब्रेलेज. थर्ड वन इज व्हाट इज द लैंग्वेज यूज्ड बाय पीपल हु आर डेफ? डेफ जो होते हैं वो पीपल कौन से लैंग्वेज यूज करते हैं? साइन लैंग्वेज. नाउ ई पार्ट, कंप्लीट द सेंटेंसेस. फर्स्ट वन इज हियरिंग एड इज यूज टू लिसन प्रॉपरली. जो हियरिंग एड होती है वो लिसनिंग के काम आती है. सेकेंड वन इज नर्सेज लुक आफ्टर द पीपल इन द ओल्ड एज होम. जो नर्सेज होती हैं वो ओल्ड एज होम में रहने वाले पीपल, एल्डरली पीपल की लुक आफ्टर करती है. थर्ड, एन ऑप्थमोलॉजिस्ट इज अ डॉक्टर हु ट्रीट्स प्रॉब्लम्स ऑफ द आइज. जो ऑप्थमोलॉजिस्ट होते हैं वो डॉक्टर होते हैं आइज के, और वो आइज से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स को ट्रीट करते हैं. इज इट क्लियर स्टूडेंट्स? नाउ एफ पार्ट, आंसर इन ब्रीफ. फर्स्ट वन, हु आर डिफरेंटली एबल्ड? डिफरेंटली एबल पीपल कौन होते हैं? आंसर, पीपल हु कैन नॉट हियर स्पीक सी और हैव सम फिजिकल डिसेबिलिटी आर कॉल्ड डिफरेंटली एबल. ये वो लोग होते हैं जिन्हें सुनने में, बोलने में, देखने में एंड इवन कुछ और अदर फिजिकल डिसेबिलिटी भी हो सकती है, उन्हें डिफरेंटली एबल्ड बोला जाता है. सेकेंड वन इज व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ ईएनटी? ईएनटी का फुल फॉर्म क्या होता है? द फुल फॉर्म ऑफ ईएनटी इज ईयर नोज एंड थ्रोट. ईएनटी का फुल फॉर्म होता है ईयर नोज और थ्रोट. थर्ड वन इज व्हाट डज अ गाइड डॉग डू? जो गाइड डॉग होता है वो क्या करता है? गाइड डॉग हेल्प द विजुअली इम्पेयर्ड टू ट्रैवल क्रॉस स्ट्रीट्स एंड इवन गो शॉपिंग. जो गाइड डॉग होता है वो विजुअली इम्पेयर्ड पीपल की ट्रैवलिंग में, स्ट्रीट क्रॉस करने में एंड इवन शॉपिंग जाने में हेल्प करता है. क्वेश्चन नंबर फोर इज राइट टू थिंग्स दैट हैपन टू द बॉडी एज वी गेट ओल्डर. हम जैसे जैसे ओल्ड हो जाते हैं तो हमारी बॉडी में क्या क्या चेंजेस आते हैं? As people get old, their bodies might get weak. जैसे जैसे लोग old हो जाते हैं उनकी bodies weak हो जाती है and they may suffer from poor health, और उन्हें poor health से suffer करना पड़ता है. Fifth, how would you help people with special needs? आप special needs people की किस तरह से help करोगे? There are many things we can do to help people with special needs. ऐसे बहुत सारे काम होते हैं जो हम कर सकते हैं special needs लोगों की help करने के लिए. Like we can help a visually impaired student by writing examination for them. जैसे कि हम एक visually impaired student की help कर सकते हैं उनका exam लिख कर. Is it clear students? So today we have revised chapter 7, sharing and caring. Learn it properly, students. Thank you. Goodbye.